ये है सदाबहार का प्लांट। सदाबहार का मतलब होता है सदा यानी हमेशा के लिए खिलखिलाते रहना। इस पे जो फूल आते हैं वो हमेशा खिलखिलाते रहते हैं, यानी इसके फ्लावर 12 मासी फ्लावर कहलाते हैं। सर्दी हो गर्मी हो इन पे कोई फर्क नहीं पड़ता, इन पे सिर्फ फर्क पड़ता है तो एक ही चीज़ का, पानी का। अगर आप इन्हें टाइम से पानी नहीं देते हैं तो ये मुरझा जाते हैं, और आप इन्हें दोबारा पानी देते हैं तो ये खिल उठते हैं। तो इन्हें टाइम से पानी दें, और इनकी केयर टिप्स कोई मतलब बहुत ज़्यादा ईजी है, सिर्फ पानी देना, कोई खाद वाद नहीं दे।